Hi all, welcome to Wisdom Jobs. This is Swati, instructor for English grammar. We have been preparing for RBI assistant examination, which is going to be held on February 14th and 15th, that is this year 2020. So before going into the topic about what are we preparing today regarding English language, please do subscribe our channel Wisdom Jobs and also like and share our videos. If you have any doubts or any queries regarding any of the subjects or regarding English language, you can just drop a single comment in our comment section and we will rightly respond to you back. So now let us see what are we going to discuss today. So as we have been preparing for RBI assistant preliminary examination, which is going to be held on February 14th and 15th of this year, that is 2020. So today we are going to discuss about reading comprehensions. Yes, reading comprehensions are basically passages where they are a kind of mock test where they constitute of a maximum number of marks in every examinations. That is, simply if you go through the RBI assistant preliminary previous exam question papers, you can clearly see that around 10 marks are completely allotted. Around 10 marks are completely allotted for the same single passage with a questions following to it. Now, let us see how to solve a reading comprehension and how to understand reading comprehensions. But before going through how to solve it, let us first know what are reading comprehensions. Basically, reading comprehensions are passages. So, comprehension. Comprehension itself means that to test your ability to understand. So, basically, comprehensions here tells us that how to understand a text. It can be a brief text, it can be a longer text. So here there is an example where I'll be telling you how to solve a longer text. This is basically a question which we have taken from one of the previous question paper regarding to RBI assistant exams. So how to solve a reading comprehension? Basically there are two approaches to solve a reading comprehension. What are the two approaches? PQ approach and QP approach. What is PQ and what is QP approach? Passage and questions. So basically, while solving every paragraphs, every comprehension questions, which generally come in bank exams. Basically, bank exams are the only question papers which give a lot of abundant of questions or lot of marks to the reading comprehension questions. Basically, in other exams, कोई भी और भी exams हम ले लें अगर तो reading comprehension का इतना importance नहीं रहता है. लेकिन जब bank exams आ जाता है, जैसे कि SBI या RBI ऐसे जो भी bank exams आते हैं, इनमें अधिकतर के marks सिर्फ इन reading comprehension questions को ही allot किया जाता है. जैसे कि 10 mark कभी allot किया जाता है, 15 भी mark के allot किया जाता है. तो आज हम देखते हैं इन जैसे reading comprehensions को कैसा solve किया जाए. तो बेसिकली जैसे मैंने कहा था, हर एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को सॉल्व करने के लिए दो अप्रोच रहते हैं. वो है पीक्यू अप्रोच और एक होता है क्यूपी अप्रोच. ये पीक्यू और क्यूपी अप्रोच क्या होता है? पीक्यू अप्रोच मतलब पैसेज देन क्वेश्चंस. मतलब इफ देयर इज अ पैसेज गिवन टू यू, फर्स्ट यू रीड द पैसेज देन सॉल्व द क्वेश्चंस. दैट इज व्हाट इज नोन एज पीक्यू अप्रोच. देन व्हाट इज क्यूपी अप्रोच? व्हेन अ पैसेज इज गिवन, फर्स्ट रीड द क्वेश्चंस, understand the questions, then try to find out the related answers in the passages. That is how PQ and QP approach works. And also you have to remember that sometimes passages are too long, very long, such kind of passages are like this. Like the example which is presently on the board is basically a longer text. Basically, it consists of around a one-page passage. So, when you are given a minimum time, like only 20 minutes is the time which has been allotted to you for 30 questions. So, when this kind of minimum time is given, at that time, what you have to do is first read the first two paragraphs. First one paragraph and last one paragraph. That is, always try to read. Pehla jo yahan se start karke. फिर कहाँ खत्म होता है, फिर देखिए पहला फुल स्टॉप कहाँ है. सो बेसिकली यू जस्ट हैव टू सी वेर इज द फर्स्ट, यू एज यू नो यहाँ से हमारा पहला सेंटेंस शुरू होता है, फिर इसका फुल स्टॉप कहाँ आता है, यहाँ आता है, लेकिन ये बहुत छोटा सेंटेंस है. तो अगला फुल स्टॉप तक देखिए, जो कि एक पैराग्राफ का समझ लीजिए अराउंड 4 to 5 लाइन्स और 6 to 7 लाइन्स.
पहले वो 6-7 सेंटेंस को सेंटेंसेस को पढ़िए, समझिए कि क्या बोल रहा है, मतलब जो भी, मतलब द ऑथर हूएवर हैज रिटन दिस पैसेज कन्वेज हिज आइडियाज और द मेन थीम व्हाट ही वांट्स टू प्रपोज थ्रू द पैसेज इन हिज फर्स्ट एंड लास्ट पैराग्राफ क्लियरली. सो ऑलवेज ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द ओपनिंग पैराग्राफ एंड व्हाट इज द क्लोजिंग पैराग्राफ. सो दिस इज ऑल्सो अनदर अप्रोच वेयर यू हैव टू सी द फर्स्ट एंड लास्ट पैराग्राफ्स. देन वॉट यू हैव टू डू इज most of the questions in passages, basically in reading comprehensions, most of the questions are basically provided on synonyms and antonyms. What are synonyms and antonyms? Synonyms basically are, there will be a word given to you where they'll be asking you to find out a similar word, matlab jo bhi same arth deta ho aapko passage se nikal ke, aur uske options bhi denge, around 4-5 options denge. To in 4-5 options mein aapko kya karna hai, us word ka सेम अर्थ, मतलब एक ही समान अर्थ जो होता है उसको निकाल के ढूंढना होगा. दैट इज व्हाट सिनोनिम्स आर. एंड व्हाट आर एंटोनिम्स? एंटोनिम्स आर बेसिकली व्हाट दे डू इज दे विल गिव यू अ क्वेश्चन, दे विल गिव यू अ वर्ड द सेम एज सिनोनिम्स, दे विल गिव यू अ वर्ड फ्रॉम द पैसेज एंड दे विल आस्क यू टू फाइंड आउट अ वर्ड विच इज ऑपोजिट टू द मीनिंग ऑफ द वर्ड. मतलब समान अर्थ नहीं, विपरीत अर्थ, ऑपोजिट मीनिंग ढूंढने के लिए आपको बोलेंगे. वो होता है सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स. अराउंड 5 मार्क्स आर अलॉटेड फ्रॉम द 10 मार्क्स ऑफ दिस पैसेज टू सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स. देन दे विल आस्क यू क्वेश्चंस विच आर मोस्टली, मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स लाइक प्रिलिमिनरी एग्जाम्स, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस रिगार्डिंग टू रीडिंग कॉम्प्रिहेंशंस आर डायरेक्टली रिलेटेड. समवेयर देर आर सम डिफिकल्ट पैसेजेस, बेसिकली लेवल इंक्रीज होते ही आपका लेवल, मतलब क्वेश्चन का लेवल भी, मतलब इजी है या मॉडरेट है या डिफिकल्ट लेवल है, ये सब इंक्रीज होता जाएगा. तो हमेशा आपको क्या देखना है, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स. सो बेसिकली सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स, ऑलवेज यू हैव टू फाइंड आउट वेर आर, व्हाट आर द सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स. लेकिन व्हेन यू आर ट्राइंग टू सॉल्व सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स, द ओनली मेजर पार्ट दैट इज रिक्वायर्ड टू सॉल्व दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस आर द वोकैबुलरी, योर वोकैबुलरी, हाउ यू आर अंडरस्टैंडिंग द वर्ड्स. कैन यू अंडरस्टैंड द वर्ड, लाइक इवन दो इट्स अ डिफिकल्ट वर्ड, कैन यू अंडरस्टैंड द वर्ड और कैन यू सॉल्व इट. सो बेसिकली सिनोनिम्स और एंटोनिम्स आर अ टेस्ट टू योर वोकैबुलरी. इफ यू कैन नॉट फाइंड सम अ मीनिंग रिगार्डिंग सम वर्ड, सिंपली थिंक दैट अगर इन पैसेज में देख ले तो यहाँ पे बहुत ही सारे बोल्ड में, मतलब डिफरेंट कलर में हाईलाइट हुए हैं, जैसे कि एबंडेंट, एफिनिटी, ये कुछ वर्ड. तो इन जैसे वर्ड्स का अगर आपका मीनिंग नहीं समझ में आया हो तो ऑलवेज रीड द सेंटेंसेस बिफोर द वर्ड एंड द सेंटेंस आफ्टर द वर्ड. दैट इज यहां से लेके ये वर्ड तक पढ़िएगा और ये वाला भी यहां तक पढ़िएगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये वर्ड का मीनिंग क्या है. बाय रीडिंग द सेंटेंस, बाय रीडिंग द सेंटेंसेस इटसेल्फ, यू कैन अंडरस्टैंड योर क्वेश्चंस रिगार्डिंग सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स आल्सो. दे वोंट डायरेक्टली आस्क यू दैट व्हाट इज द ऑपोजिट ऑफ एबंडेंट और व्हाट इज द ऑपोजिट ऑफ एफिनिटी. दे विल आस्क यू दैट एबंडेंट इज अ वर्ड विच हैज बीन यूज्ड इन द कंटेक्स्ट ऑफ दिस पैराग्राफ, सो गिव अस द ऑपोजिट वर्ड रिलेटेड टू इट. दैट मीन्स हमेशा, जैसे कि हमने बोला, होमोनिम्स जैसे कुछ वर्ड्स होते हैं जो कि एक ही प्रोनंसिएशन होते हैं या उनका टेक्स्ट भी कंप्लीटली एक होता है, लेकिन उनका मीनिंग्स जो होता है वो चेंज हो जाता है हर एक सिचुएशन के प्रकार, मतलब टेकिंग इन टू कंसिडरेशन रिगार्डिंग द सिचुएशन द वर्ड्स मीनिंग्स चेंजेस इटसेल्फ. लाइक फॉर एग्जाम्पल, हियर देर इज अ वर्ड कॉल्ड एबंडेंट. सो एबंडेंट मतलब हमेशा, एबंडेंट इज समथिंग लाइक वेरी वेरी अलॉट ऑफ और अ वेरी लाइक मोर थिंग और something regarding very a lot of things coming together, which is called as abundant. So always abundant doesn't give the same meaning coming to the point of a passage. It changes its meaning because passage tells about a situation or passage tells about some main idea. So there, these kind of words basically change their meaning. So you have to always find out what are the synonyms and antonyms. If you are so very strong in vocabulary, you can solve it easily, but yeah, sometimes our vocabulary fail too. So at that kind of situations, we should always go for this approach. Read the sentence before the word and read the sentence after the word. So this is how. Next, you have to find out
What is the main idea of the paragraph? Basically, what is main idea? Main idea in the sense, the paragraph, the author who wrote the paragraph might be telling you regarding a topic, might be talking about a topic for which he is giving a brief explanation in the context of a reading comprehension. So basically, जब भी कोई भी paragraph निकलता है, जब भी कोई paragraph कोई लिखता है, तो एक topic के बारे में ही लिखते हैं. ऐसे ही कोई भी paragraph हम form नहीं कर सकते, obviously. So एक context के बारे में ही लिखते हैं. तो इन जैसे context के बारे में हमें समझना चाहिए. इन जैसे context हमें कैसे पता चलता है? How to find the main idea of the paragraph is, as we have told you, the first and last paragraphs, the first and last paragraphs in the complete reading comprehension tells you what is about the author talking and what is his tone about, like request mein baat kar raha hai ya order de raha hai ya he is talking in a very kind situation ya he is in a very angry position. You should understand all these kind of basic emotions, all this kind of tone of the author and also the main idea of the paragraph. So that is how you solve the complete paragraph. Now let us find out what is the paragraph. Let us read the paragraph. So mere sath padhiye, bahut hi waqt hai, hum acche se padhenge isko. Phir let us try to understand each and every sentence. So hum ek ek approach ke sath jate hain, PQ approach ko bhi try karte hain aur QP approach ko bhi try karte hain. Now let us see it. So this is how the question pattern is given. So read the following passage carefully and answer the questions given below. Certain words have been printed in bold to help you locate while answering some of the questions. So basically, when ऐसे ही पैटर्न आता है आरबीआई असिस्टेंट एग्जाम के लिए, कोई भी बैंक एग्जाम में, वहां पे आपको कुछ वर्ड्स बोल्ड में प्रिंट करते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे उसको हाईलाइट किया है, जैसे कि एबेंडेंट, एफिनिटी, डिग्री, ऐसे कुछ चीज, ऐसे कुछ वर्ड्स हैं जो हमने. तो अब देखते हैं इनका क्या अर्थ है, इनका क्या क्वेश्चन, इनके रिगार्डिंग कोई ना क्वेश्चन आपको जरूर पैसेज के नीचे देते हैं. सो पहले हम पढ़ते हैं इस पैसेज को. The importance of communication skills cannot be underestimated, especially so in the teaching-learning process. Teaching is generally considered as only 50% knowledge and 50% interpersonal or communication skills. So basically, when you solve the paragraph, you have to find out some words which are repeated, like communication, communication. So basically, communication skills. So basically, in the first 3 to 4 lines, you can understand that the author is talking about communication skills. So the author here is talking about communication skills. What is a communication skill? What is communication? Communication is basically a medium to talk to each other, a medium to understand to each other, or a medium to express our views, our opinions, or our ideas. So basically, communication. जो कम्युनिकेशन मतलब एक मीडियम होता है, जैसे कि हमारी भाषा को ही ले लीजिए, हिंदी ले लीजिए, जो मैं आपको अब बात कर रही हूँ हिंदी में. जब मैं हिंदी में बात कर रही हूँ तो आप मेरे लैंग्वेज को समझ सकते हो, उसे कम्युनिकेशन बोलते हैं. मेरे एक्सप्रेशंस, मेरे आइडियाज या मेरे ओपिनियन को जब आप समझ सकते हो, उसे कम्युनिकेशन बोलते हैं, उसे एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन बोलते हैं. तो इस पूरे पैसेज में हमारे जो ऑथर हैं, जो जिन्होंने ये पैसेज लिखा है, उन्होंने सिर्फ हम पूरे पैसेज में कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में बात किया है. जैसे कि मैंने कहा, जब पैराग्राफ पढ़ते हो तो एक ही वर्ड को रिपीट किया जाता है, कभी कभी वही वर्ड होता है जो आपका पूरा मेन आइडिया रहता है, वही आपका टॉपिक सेंटेंस रहता है, जैसे कि कम्युनिकेशन स्किल्स. अब देखते हैं इनसे. द इम्पॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स कैन नॉट बी अंडर एस्टिमेटेड एस्पेशली सो इन द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. Teaching is generally considered as only 50% knowledge and 50% interpersonal or communication skills. So basically, यहाँ पे कुछ words होते हैं जो बहुत ही difficult रहते हैं passage में. Interpersonal, interpersonal मतलब दो इंसान के बीच communication. Interpersonal, personal मतलब दो इंसान. Inter मतलब उनके बीच में, मतलब इनके बीच में communication, उनके बीच में हम कैसे बात करते हैं उसके बारे में, वो होता है interpersonal. और कम्युनिकेशन, वही कम्युनिकेशन या इंटरपर्सनल का मीनिंग यहां पे एक ही है, इसलिए और जैसे वर्ड को यूज किया गया है. फॉर अ टीचर इट इज नॉट जस्ट इंपॉर्टेंट टू गिव अ लेक्चर रिच इन कंटेंट दैट प्रोवाइड्स एबंडेंट इंफॉर्मेशन अबाउट द सब्जेक्ट और टॉपिक इन क्वेश्चन, बट अ सक्सेसफुल टीचर डेवलप्स एन एफिनिटी विथ एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ एंड हारमोनियस इंटर रिलेशनशिप विथ हर प्यूपल्स. बिल्डिंग रैपो becomes her primary task in the classroom. But what exactly is rapport?
Rapport is a sympathetic relationship or understanding that allows you to look at the world from someone else's perspective. So basically, यहाँ पे हम जो पैसेज है यहाँ पे आपको एक वर्ड नया वर्ड भी बोला गया है, उसका डेफिनेशन भी बोला गया है, जैसे कि रैपो. ये रैपो क्या होता है? सो वही उन्होंने क्वेश्चन पूछा कि एक रैपो क्या होता है और रैपो का मीनिंग भी यहाँ पे बोल दिया गया है. सो मैं आपको समझा दूंगी और भी इजी तरीके में कि रैपो को क्या बोलते हैं. रैपो बेसिकली इज अ सिंपथेटिकल रिलेशनशिप और अंडरस्टैंडिंग दैट अलाउस यू टू लुक एट द वर्ड फ्रॉम समवन एल्स. रैपो इज अ रिलेशनशिप. बेसिकली रैपो इज अ वर्ड वे इट्स यूज्ड वेयर अ पर्सन tries to understand the emotions and expressions or ideas of the other person and tries to understand the world around him through his eyes in the sense through his perspective, through his understanding. That is what is called as rapport. That is what the meaning is given here. Now let us continue with the next sentence. Making other people feel that you understand them creates a strong bond. Building rapport is the first step to better communication. The primary goal of all true educators. Communication skills for teachers are thus as important as their in-depth knowledge of the particular subject which they teach. To a surprising degree, how one communicates determines one's effectiveness as a teacher. A study in communication style suggests that 7% of communication takes place through words, 38% through voice intonation, and 55% through the body language. 7%, 55%, 38% जैसे कुछ statistical views दिए गए हैं यहाँ पे. क्यों दिया गया है ये statistical views? ये भी आपको देखना होगा. तो मतलब these are the kinds of highlights which you have to do. Always, whenever you attempt for questions like these in exams, they'll be giving you a rough paper and a pencil or a pen, right? So always try to note down the important topics or the important themes that you have found in this paragraph. Like which I have found here, abundant and affinity, or the definition of rapport, or the statistical information. These kind of things you always have to note down so that they might be very helpful. They'll be really helpful for you when you are trying to solve the questions. So now let us go to the next paragraph. Much of teaching is about sending and receiving messages. The process of communication is composed of three elements. देखिए यहाँ पे highlight किया गया है three elements बोल के यहाँ पे कुछ तीन element के बारे में या तीन topic के बारे में बात किया गया है. तो यहाँ पे भी ये sentence को ध्यान में रखना है, ये भी आपका important sentence होता है. यहाँ से यहाँ तक देखिए, the process of communication is composed of three elements. The source मतलब sender या speaker या transmitter or instructor. The symbol that is signs use किया गया हो, words ho, and the receiver, listener, reader or student. The three elements are dynamically interrelated since each element is dependent on the others for effective communication to take place. Effective communication is all about conveying your message to the other people clearly and unambiguously. यहाँ पे देखिए, यहाँ एक सेंटेंस में इफेक्टिव कम्युनिकेशन के बारे में बात किया गया है और तुरंत सेंटेंस के अंत में इफेक्टिव कम्युनिकेशन का मीनिंग भी दिया गया है. तो मतलब दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो बेसिकली द क्वेश्चंस विच फॉलो द पैसेज कैन बी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली रिलेटेड टू दिस काइंड ऑफ हाईलाइटेड पॉइंट्स. सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द what is effective communication? Effective communication is all about conveying your message to the other people clearly and unambiguously. Ab dekhiye, clearly and unambiguously. What is unambiguously? So basically, ye bahut hi difficult word ki tarah dikh raha hai, unambiguously. Iska meaning hota hai, bina confusion. No confusion. Matlab, bina koi confusion ya bina koi rok tok ke, आप जब आपके मैसेज मतलब नॉट द टेक्स्ट मैसेजेस. मैसेजेस मतलब ये होता है कि जो आप सोच रहे हो, जो आप बोलना चाह रहे हो, जो आपका बात सुन रहा है, मतलब कोई और भी इंसान हो सकता है आपके साथ. कम्युनिकेशन मतलब सिर्फ डायरेक्ट फेस टू फेस ही नहीं, फोन में या मेल में या टेक्स्ट मैसेजेस, व्हाट्सएप मैसेजेस, ये सब कुछ भी आपका कम्युनिकेशन. सोशल मीडिया कम्युनिकेशन होता है या डायरेक्ट एंड टू एंड कम्युनिकेशन होता है, ये बहुत ही सारे कम्युनिकेशन होते हैं. तो बेसिकली जब इफेक्टिव कम्युनिकेशन मतलब यू आर ट्राइंग टू एक्सप्रेस योर व्यूज और योर ओपिनियंस टू द अदर पर्सन, सेकेंड पर्सन,
क्लियरली और बिना कोई रोक टोक या कन्फ्यूजन के, मतलब उसको समझ में आ जाए कि आप क्या बोलना चाह रहे हो, उसे इफेक्टिव कम्युनिकेशन बोलते हैं. इट्स ऑल्सो अबाउट रिसीविंग इन्फॉर्मेशन द अदर्स आर सेंडिंग टू यू विथ एज लिटिल डिस्टॉर्शन एज पॉसिबल. डिस्टॉर्शन. इफेक्टिव कम्युनिकेशन का दूसरा मीनिंग भी ये दिया कि बोलना ही नहीं उसको रिसीव भी करना, मतलब कोई कुछ बोल रहा हो तो उसे समझना, बहुत आसान तरीके से उसे समझना और बहुत क्लियरली समझना. डिस्टॉर्शन मतलब कोई भी मिस्टेक या कोई अनक्लैरिटी, ऐसा मतलब क्लियरली सुनने के बारे में उसका ऑपोजिट मीनिंग होता है डिस्टॉर्शन, मतलब कोई भी रोक टोक को बोलते हैं डिस्टॉर्शन. तो डूइंग दिस इन्वॉल्व्स एफर्ट फ्रॉम बोथ द सेंडर एंड द रिसीवर एंड इट्स अ प्रोसेस दैट कैन बी फ्रॉट विथ एरर विथ मैसेजेस मडल्ड बाय द सेंडर और मिस इंटरप्रेटेड बाय द रिसिपिएंट. When this isn't detected, it can cause tremendous confusion, wasted effort and missed opportunity. अब देखते हैं इसका next paragraph. Good communication skills are a prerequisite for those in the teaching profession. Carefully planned and skillfully delivered messages can issue invitations to students that school is a place to share ideas, investigate and collaborate with others. Effective communication is essential for a well-run classroom. A teacher who is able to communicate well with students can inspire them to learn and participate in class and encourage them to come forth with their views, thus creating a proper rapport. Although this sounds simple and obvious, it requires much more than a teacher saying something out loud to a student. They must also realize that all students have different levels of strengths and weaknesses. That is how thus passage has been concluded. The passage is basically related to communication, teacher and student communication, classroom and teacher communication. So basically here, this is basically a concept related to a school or a college or a university where communication plays a very important role while a teacher is trying to communicate, where a teacher is trying to communicate to a student. So now let us see what are the questions given. Choose the words which are opposite in meaning to the words given below. Abundant. So basically, har ek words, in every words, there are basically, they ask you to find out what are synonyms, what are antonyms. So in the beginning of the passage, I have clearly pointed out that synonyms and antonyms also constitute a large number of marks, like around 5 marks in a passage, where the passage itself is about 10 marks. So how to understand the synonyms and antonyms? Here the first question you can see, choose the words which are opposite in meaning to the words given below. Opposite in the meaning, in the sense, he is asking you to find out the antonyms, matlab vipreet shabd ko dhunne ke liye bola ja raha hai. To yahan pe ek word diya gaya hai, abundant. Bahut sare logo ko abundant ka meaning nahi pata hoga. So obviously, in jaise words ko kaise samjha jaye? If we cannot understand the meaning of a word, abundant, for example, how to find out what is abundant? So for that, so basically in the starting of the passage, in the beginning of the passage, how to solve comprehension, I have told you clearly that always read the first two sentences. For regarding the first question which they have asked you to find the opposite meaning of a word, that is abundant. So here where abundant is pointed out is here. For a teacher, it is not just important to give a lecture rich in content that provides abundant information about the subject or topic in question, but a successful teacher develops an affinity with an understanding of and a harmonious interrelationship with her pupils. So basically, yahan pe kya diya gaya ki it's not just important to give a information, to give a lecture rich in content. In the sense, here they are telling you that it's not important. Matlab koi negative sense mein kisi ke bare mein bola gaya hai. Matlab lecture rich in content ka meaning hota hai. Rich in content in the sense content. In the sense giving a lot of syllabus or a lot of pattern or a lot of information is only not important, but also a communication is important. That's what is given. So here abundant is somewhere related to the phrase given here, that is lecture rich in content. That is abundant ka directly meaning ye hota hai ki a lot of, matlab jyadatar, huge, big, something like that. So here in this kind of question, so here in this context, abundant is something related to a lot. Matlab bahut zyada, uska bare mein abundant bola gaya hai. To ab dekhte hain abundant ka opposite meaning. Abundant jab
abundant is generally what we have found out is a very huge or a lot of. So obviously uska meaning, uska opposite meaning hoga chota sa, bahut chota sa, aisa kuch hoga. To wahan pe diye gaye options mein hum uska meaning dhoondte hain. Ab dekhiye opposite meanings hi dekh lijiye. Abundant hai matlab abundant ka what we have found out about abundant is a lot or a huge, rich in content, that's what we have found out. So these are some words which are related to abundant. So basically small matlab small bhi ho sakta hai lekin abundant information matlab jyada information dena. Yahan pe small aapka opposite nahi ho sakta. Little dekhiye, little matlab bahut thoda, thoda little information bolte hain. Just give me a little of info, little information. Ye hum hamesha information jaise words mein use karte hain little. Ye ho sakta hai, false nahi ho sakta kyunki wahan pe true ke bare mein baat nahi kiya gaya, jis ka kyunki wahan pe सच के बारे में बात नहीं किया गया है, तो यहाँ पे झूठ के बारे में हम बात नहीं कर सकते, ये भी नहीं होगा. सफिशियंट नहीं हो सकता क्योंकि एबंडेंट का मीनिंग इट्सेल्फ टेल्स दैट लॉट, ह्यूज और रिच, मतलब ये इट्सेल्फ इज अ मीनिंग दैट सफिशियंट आल्सो कैन बी एडेड हियर. मतलब सफिशियंट इसका मीनिंग हो सकता है लेकिन इसका विपरीत शब्द नहीं हो सकता. रेयर, रेयर भी नहीं हो सकता. रेयर मतलब बहुत ही अनमोल या कहीं ज़्यादातर मतलब बहुत ही सारे चीज़ों में कहीं एक रहना, उसे रेयर बोलते हैं. तो ये भी नहीं हो सकता. तो यहाँ पे पूरे क्वेश्चन को अब देखने के बाद हमारा एक ही एक ऑप्शन इसको मिलता है, वो है लिटिल. तो हमारा इस क्वेश्चन मतलब चूज द वर्ड्स विच आर ऑपोजिट इन मीनिंग टू द वर्ड्स गिवन बिलो एबंडेंट, इसका ऑप्शन आपको सेकेंड ऑप्शन है, मतलब लिटिल इज योर राइट आंसर. नाउ लेट अस गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. चूज द वर्ड्स विच आर ऑपोजिट इन मीनिंग टू द वर्ड्स गिवन बिलो. यहाँ पे भी ऑपोजिट को ही ढूंढने बोला है, मतलब एंटोनिम को ढूंढने बोला है. तो यहाँ पे मडल्ड जैसे वर्ड को यूज किया है. सो हियर देयर इज अ वर्ड दैट इज मडल्ड. सो बेसिकली इन दिस क्वेश्चन दे हैव आस्क्ड यू टू फाइंड आउट द ऑपोजिट और द एंटोनिम ऑफ द वर्ड मडल्ड. सो नाउ लेट अस फाइंड आउट वॉट इज द एंटोनिम. सो नाउ फॉर दैट वी लेट अस गो टू द पैसेज एंड रीड वेयर द मडल्ड इज. सो हियर you can see that the muddled word is situated right here. So now let us find out what is the meaning of muddled here by sentences. Doing this involves effort from both the sender. Yahan pe directly kuch bol diya gaya hai lekin iska clarity nahi hai, to hum pehle se thoda padhenge, effective communication se padhenge. Effective communication is all about conveying your message to the other people clearly and unambiguously. It's about also about receiving information the others are sending to you with as little distortion as possible. Doing this involves effort from both the sender and the receiver, and it's a process that can be fraught with error, with messages muddled by the sender or misinterpreted by the recipient. Yahan pe dekhiye pura ye sentence, ab dekhiye ab hamare effective communication ke bare mein humne baat kiya, jo clarity ke bare mein baat kar, matlab communication ko clearly understand karne ke bare mein effective communication baat karta hai. तो यहाँ पे बहुत ही सारे हिंट्स दिए गए हैं जो मडल्ड के वर्ड को समझने के लिए हमें आसान होगा. जैसे कि डूइंग दिस इन्वॉल्व्स एफर्ट फ्रॉम बोथ द सेंडर एंड द रिसीवर एंड इट्स अ प्रोसेस दैट कैन बी फ्रॉट विथ एरर विथ मैसेजेस मडल्ड बाय द सेंडर और मिस इंटरप्रेटेड बाय द रिसिपियंट. व्हेन दिस इज इन डिटेक्टेड इट कैन कॉज ट्रेमेंडस कन्फ्यूजन, वेस्टेड एफर्ट एंड मिस्ड अपॉर्चुनिटी. अब देखिए ये जो भी पांच छह जो भी फ्रेजेस हैं ये एक नेगेटिव इशारा दे रहा है, मतलब एक नेगेटिव व्यू दे रहा है, जो कि एक कंफ्यूजन के बारे में बात कर रहा हो या क्लैरिटी बिना क्लैरिटी देने के बारे में बात कर रहा हो. ऐसे बहुत ही सारे डिस्टॉर्टेड फैक्ट्स मतलब एरर्स के बारे में बात कर रहा है. मतलब मडल्ड क्लियरली एक नेगेटिव वर्ड है जो कि कंफ्यूजन या क्लैरिटी के साथ ही रिलेटेड है. मतलब अब देखते हैं इसका ऑप्शन क्या दिया गया है मडल्ड का. अब ध्यान से तुझे अब ध्यान से ध्यान में रखना चाहिए कि मडल्ड जैसे वर्ड एक हम कंफ्यूजन के बारे में यहां बात किया जा रहा है, एरर के बारे में बात किया जा रहा है. मतलब इसका ऑपोजिट ढूंढना है, मतलब नो कंफ्यूजन या फुल क्लैरिटी, दैट इज व्हाट द मीनिंग ऑफ द ऑपोजिट वर्ड. सो नाउ लेट अस फाइंड आउट व्हाट इज द ऑपोजिट देयर. अब देखिए यहाँ पे पांच ऑप्शन दिए गए हैं आपको. जैसे कि हमने मडल्ड के बारे में देखा था, व्हाट इज मडल्ड, मडल्ड का मीनिंग होता है नो क्लैरिटी, नो क्लैरिटी, कंफ्यूजन, मिस्टेक्स, एरर्स,
मतलब ये सारे कुछ चीजें नेगेटिव इशारे देते हैं मडल्ड के बारे में. अब देखते हैं यहां पे जो ऑप्शंस दिए गए हैं मडल्ड का, जैसे कि स्किलफुली ऑर्गेनाइज्ड, स्ट्रांगली कंट्रोल्ड, क्लियरली कन्वेड, आइसोलेटेड, कॉम्प्लिकेटेड. सो बेसिकली हियर दे आर आस्किंग यू टू फाइंड आउट द ऑपोजिट ऑफ द वर्ड मडल्ड. नाउ लेट अस सी व्हाट आर द ऑप्शंस एंड व्हाट इज द मीनिंग. स्किलफुली ऑर्गेनाइज्ड, मडल्ड हम क्यों यूज किए थे वहां पे, हमने एरर के बारे में यूज किया था, मिस इंटरप्रिटेशन के बारे में बात किया था, मिस्टेक के बारे में बात किया था जो एक कम्युनिकेशन में होता है. तो यहां पे हम स्किलफुली ऑर्गेनाइज्ड को यूज नहीं कर सकते क्योंकि वहां पे अनस्किलफुली ऑर्गेनाइज्ड के बारे में नहीं बोला गया. स्किल ऑर्गेनाइज्ड या स्किलफुली ऑर्गेनाइज्ड जैसे वर्ड्स हम वहीं पे यूज करते हैं जहां पे हम कोई डेटा प्रेजेंट करते हो या कोई स्टैटिस्टिक्स प्रेजेंट करते हो. या लेकिन वहां उस सेंटेंस में हम सिर्फ एक डेफिनेशन बोले थे, वहां पे कोई हमने डेटा या स्टैटिस्टिक्स को नहीं बोला था, तो इसीलिए स्किलफुली ऑर्गेनाइज्ड नहीं होगा. स्ट्रांगली कंट्रोल्ड भी नहीं हो सकता क्योंकि वहां पे हमने कम्युनिकेशन के बारे में बात किया था जो एक एरर या मिस इंटरप्रिटेशन के बारे में बात किए थे, लेकिन वहां पे हम स्ट्रांगली कंट्रोल्ड या अनकंट्रोल्ड के बारे में हमने बात नहीं किया था, तो इसीलिए वहां पे हम स्ट्रांगली कंट्रोल्ड को भी यूज नहीं कर सकते. अब देखिए थर्ड ऑप्शन को देखिए ध्यान से. क्लियरली कन्वेड, क्लियरली कन्वेड, अगर आपको कोई मिस्टेक मतलब कोई भी प्रॉब्लम हो कि कन्वेड का मीनिंग क्या है, मतलब कन्वेड का मीनिंग होता है ठीक से बोलना. हम बोलना जैसे वर्ड को हम कम्युनिकेशन में या भाषा में यूज करते हैं जो हम एक मीडियम होता है दो लोगों से बात करने के लिए. तो यहां पे क्लियरली कन्वेड एक आपका सूटेबल वर्ड हो सकता है मडल्ड का ऑपोजिट बोलने के लिए, क्योंकि मडल्ड होता है नो क्लैरिटी. बेसिकली मडल्ड का एक मीनिंग होता है नो क्लैरिटी, जैसे कि हमने बोला था वहां पे. तो यहां पे क्लियरली कन्वेड हो सकता है. आइसोलेटेड का मीनिंग होता है मेलनकली. आइसोलेटेड या मेलनकली जैसे वर्ड्स वहां पे यूज करते हैं जहां पे किसी इंसान को या कोई वस्तु को या कोई जानवर को या कोई वर्ड्स ऐसे जैसे मतलब नॉट ओनली लिविंग बींग्स ऑल्सो नॉन लिविंग बींग्स को यूज किया जाता है जहां पे वो अकेले छोड़ा जाया जाता है. लेकिन यहाँ पे मडल्ड का मीनिंग ही क्लैरिटी, नो क्लैरिटी, एरर ये सब कुछ दिया गया है, तो वहां पे हम आइसोलेटेड जैसे वर्ड को भी यूज नहीं कर सकते. कॉम्प्लिकेटेड देखिए, कॉम्प्लिकेटेड एक वर्ड होता है जो डायरेक्ट इसका मीनिंग भी बोला जा सकता है. मतलब ये जो चार ऑप्शन हमने पहले लिखा था कि नो क्लैरिटी जो कि इसका मीनिंग होता है, वहां पे हम कॉम्प्लिकेटेड को भी यूज कर सकते हैं. मतलब बहुत ही डिफिकल्ट वे, मतलब बिना आसान तरीके से ना बोला जाए लेकिन कॉम्प्लिकेटेड तरीके से बोले जाने वाले को मडल्ड भी बोला जा सकता है. तो यहाँ पे पूरे पांच ऑप्शन में हमें एक ही एक ऑप्शन ठीक लगा, वो है क्लियरली कन्वेड. सो क्लियरली कन्वेड ही आपका ऑप्शन है यहाँ पे, मतलब थर्ड ऑप्शन इज योर राइट आंसर हियर. नाउ लेट अस गो एंड फाइंड आउट द रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस. अब देखिए यहाँ पे दिया गया है, चूज द वर्ड विच इज मोस्ट सिमिलियर इन मीनिंग टू द वर्ड प्रिंटेड इन बोल्ड एज यूज इन द पैसेज. सिमिलियर, जैसे कि हमने कहा अभी तक ऑपोजिट के बारे में देखा, वो जो एंटोनिम्स के बारे में पूछा गया, मतलब विपरीत अर्थ. अब सिमिलियर मतलब सिनोनिम्स के बारे में, मतलब समान अर्थ या सेम मीनिंग, द सेम रिलेटेड मीनिंग इज वॉट इज आस्ट हियर. सो नाउ लेट अस सी वॉट इज द सिमिलियर मीनिंग टू द वर्ड्स दैट हैव बीन प्रोवाइडेड हियर. सो हियर देर इज अ क्वेश्चन हियर दैट इज साउंड. साउंड से एक वर्ड दिया गया है और साउंड जैसे वर्ड जो हाईलाइट किया गया है हमारे पैसेज में, दे हैव आस्ट यू टू फाइंड आउट द सिनोनिम और द सिमिलियर मीनिंग बेसिकली, दैट्स वॉट इज गिवन हियर. So, similar meaning for sound. Sound is a word which has been highlighted in the passage. Now, let us go back. Sound ka meaning hota hai noise ya koi आवाज को हम साउंड बोलते हैं. लेकिन जैसे कि हमने बोला था, हमेशा एक वर्ड को हम सिर्फ उसका डायरेक्ट मीनिंग से हम उसको नहीं ढूंढ सकते. हर एक पैसेज में उसका वर्ड का मीनिंग चेंज होता जा रहा है. तो यहाँ पे हम साउंड का मीनिंग क्या दिया गया है पैसेज में देखते हैं. देखिए यहाँ पे साउंड्स दिया गया है, मतलब साउंड्स. So this is what the word which we require to find out the similar meaning in the passage. Now, as I have told you, always try to find out the first sentence and then the last sentence. मतलब before the word, मतलब ये word के सामने आगे वाला sentence को और पीछे वाले sentence को देखना है. Although this sounds simple and obvious, ये direct हो गया है, मतलब बहुत ही जल्दी आ गया है इसका word. तो हम teacher से start करते हैं. A teacher who is able to communicate well with students can inspire them to learn and participate in class and encourage them to come forth with their views.
thus creating a proper rapport. Although this sounds simple and obvious, it requires much more than a teacher saying something out loud to a student. So basically, यहाँ पे हम clearly देख सकते हैं sounds के लिए simple, obvious. जैसे two words को use किया गया है जो इसका hint दे रहे हैं. यहाँ पे sound का meaning अर्थात मतलब देखने में बहुत ही आसान तरीके से आपको लग सकता है. हम ऐसे जो use करते हैं यहाँ पे देखने जैसे word को sound में लिखा गया है. तो basically it seems very simple and obvious. That's what we talk about. But here in this passage, it's clearly told that although this sounds simple and obvious. Now let us go and see that what is the related meaning to the word sounds according to the passage. पांच ऑप्शन दिए गए हैं आपको जो कि यहाँ पे पूछा जा रहा है कि साउंड का समान अर्थ क्या हो सकता है. अब देखिए डायरेक्टली देख लिया जाए तो नॉइसेस जैसे वर्ड को हम यहाँ पे यूज नहीं कर सकते. नॉर्मल डायरेक्ट अर्थ में साउंड का मीनिंग नॉइस हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हम नॉइस को यूज नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे जोर के आवाज के बारे में बात नहीं किया गया, लेकिन देखने के अंदाज के बारे में बात किया गया है. टेक्स भी हम यूज नहीं कर सकते क्योंकि ये एरर है, मतलब प्रॉपरली यहाँ पे यूज नहीं किया जा सकता. साइलेंसेस नहीं यूज कर सकते क्योंकि साउंड्स को हमने बोला था कि सीम्स टू, विजिबिलिटी, इन जैसे वर्ड्स को हम एक साउंड के सेम मीनिंग के लिए यूज किया गया है. तो करेक्ट्स भी हम यूज नहीं कर सकते, मतलब ये पूरे चारे ऑप्शन रॉन्ग है. द ओनली वर्ड विच इज सूटेबल एज वी हैव टोल्ड दैट सीम्स, यहाँ पे सीम्स है यहाँ पे, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन है. मतलब साउंड्स का समान अर्थ यहाँ पे होता है सीम्स. सो आपका फर्स्ट ऑप्शन इज योर राइट ऑप्शन. नाउ लेट अस गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, एफिनिटी. अब देखिए एफिनिटी जैसे वर्ड का भी उन्होंने आपको समान अर्थ मतलब सिमिलियर वर्ड के बारे में पूछा गया है. एफिनिटी एंड डिग्री, सो बेसिकली दीज टू वर्ड्स. नाउ लेट अस फाइंड आउट व्हाट इज एफिनिटी एंड व्हाट इज डिग्री. डिग्री इज बेसिकली अबाउट सर्टिफिकेट, डिग्री ऐसे कुछ भी यूज किया जाता है या टेम्परेचर मतलब टू द हाई एक्सटेंट और टू द लो एक्सटेंट, उन जैसे वर्ड्स में भी डिग्री को यूज किया जाता है. मतलब किसी भी ऊंचा या नीचा किसी का भी मतलब मेजरमेंट करने के टाइम में उसे डिग्री का वर्ड भी यूज किया जाता है. तो अब देखते हैं डिग्री. अब देखिए यहाँ पे डिग्री है और यहाँ पे एफिनिटी है. जैसे कि हमने बोला था हमेशा उसके पहले और आगे का सेंटेंसेस पढ़िएगा. तो यहाँ पे देखिए, फॉर अ टीचर इट्स नॉट जस्ट इम्पॉर्टेंट टू गिव अ लेक्चर रिच इन कंटेंट दैट प्रोवाइड्स एबंडेंट इन्फॉर्मेशन अबाउट द सब्जेक्ट और टॉपिक इन क्वेश्चन, बट अ सक्सेसफुल टीचर डेवलप्स एन एफिनिटी विथ एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ एंड अ हारमोनियस इंटर रिलेशनशिप. यहाँ पे देखिए एफिनिटी के साथ यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग दिया गया है, हारमोनियस इंटर रिलेशनशिप विथ हर प्यूपिल्स, इन जैसे इसके तुरंत ही आपको बिल्डिंग रैपो के बारे में बोल दिया गया है. मतलब एफिनिटी का मीनिंग यहाँ पे एक रिलेशनशिप के बारे में बोला जाता है. तो एफिनिटी का हमें एक समान अर्थ मिल गया है, वो कि एक रिलेशनशिप या एक मतलब कोई भी बॉन्डिंग को हम बोलते हैं एफिनिटी. अब देखते हैं डिग्री का बारे में. कम्युनिकेशन स्किल्स फॉर टीचर्स आर दस एज इम्पॉर्टेंट एज देयर इन डेप्थ नॉलेज ऑफ द पर्टिकुलर सब्जेक्ट विच दे टीच. टू अ सरप्राइजिंग डिग्री हाउ वन कम्युनिकेट्स डिटरमाइंस वन्स इफेक्टिवनेस एज अ टीचर. यहाँ पे डिग्री जैसे वर्ड को कंपैरिजन के लिए यूज किया गया है क्योंकि हाउ वन कम्युनिकेट्स डिटरमाइंस वन्स इफेक्टिवनेस एज अ टीचर, मतलब कम्युनिकेशन और इफेक्टिवनेस को कंपेयर करने के लिए हमने डिग्री को यूज किया गया है. मतलब एक मेजरिंग डिवाइस की तरह यूज किया गया है. तो इसका भी हम एक सिमिलर मीनिंग ढूंढते हैं हमारे ऑप्शन में. अब देखते हैं हमारे ऑप्शन के पास जाके उनका मीनिंग को समझते हैं. तो यहाँ पे बहुत ही सारे ऑप्शंस दिए गए हैं आपको समझने के लिए कि इनका सिमिलर मीनिंग क्या है. तो अब देखते हैं, जैसे बहुत सारे एफिनिटी को हमने बोल दिया था कि मतलब कोई भी रिलेशनशिप या कोई भी बॉन्डिंग को ऐसा बोलते हैं. एफिनिटी को हम बोलते हैं बॉन्ड या रिलेशन या अंडरस्टैंडिंग, इन जैसे वर्ड्स को हम बोलते हैं एफिनिटी. रैपो को भी इसके तुरंत ही बाद उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था पूरे पैसेज में, मतलब रैपो को भी यूज कर सकते हैं. तो यहाँ पे बहुत ही सारे ऑप्शन हैं. देखिए पार्टनरशिप एक होता है, मतलब 50-50 पार्टनरशिप या 70-30 पार्टनरशिप, ये जैसे हम बेसिकली बिजनेस में यूज करते हैं, लेकिन टीचर स्टूडेंट कम्युनिकेशन इंटरपर्सनल स्किल्स में हम ये यूज नहीं करते. तो पार्टनरशिप रॉन्ग ऑप्शन होगा. पार्शियलिटी का मीनिंग होता है बायसनेस, मतलब हर एक को समान तरीके से ना देखा जाए, तो वहां पे पार्शियलिटी बोलते हैं. तो पार्शियलिटी को भी हम यूज नहीं कर सकते क्योंकि एफिनिटी का समान
Somewhere the meanings are related to bond, relationship, understanding, ये जो कि बहुत एक पॉजिटिव व्यू का है और यहाँ पे पार्शियलिटी बहुत ही नेगेटिव व्यू का है, तो ये भी नहीं हो सकता. वीकनेस, वीकनेस का ऑपोजिट मीनिंग स्ट्रांगनेस होता है या स्ट्रेंथ होता है. वीकनेस मतलब बहुत ही लो, बहुत ही मतलब उतना एक सब्जेक्ट हो या कोई भी चीज में उतना हमें पावर ना हो, उसके समझने की उतना पावर ना हो. लेकिन वीकनेस को भी हम यहाँ पे यूज नहीं किया जा सकता क्योंकि ये भी एक नेगेटिव व्यू में आता है. कंपैटिबिलिटी, अब देखिए कंपैटिबिलिटी एक जैसा वर्ड होता है जो एक डायरेक्ट अर्थ होता है अंडरस्टैंडिंग का. कंपैटिबिलिटी मतलब म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो या एक दूसरे को समझना हो तो ये कंपैटिबिलिटी बोला जाए, मतलब कोई प्रॉब्लम ना हो. तो कंपैटिबिलिटी मतलब एफिनिटी का डायरेक्ट रिलेशन मतलब रिलेट किया जा सकता है. डिस्कॉर्ड भी बहुत ही नेगेटिव व्यू है. तो पूरे इन सारे ऑप्शंस में हमें सिर्फ एक ही एक ऑप्शन ठीक लगा, वो है कंपैटिबिलिटी. ये सारे ऑप्शंस में हमें सिर्फ एक ही एक ठीक लगा, वो है कंपैटिबिलिटी. तो आपका ऑप्शन होगा, ऑप्शन का आंसर होगा, मतलब क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन 4. अब देखते हैं पांचवा क्वेश्चन जो कि है डिग्री के बारे में पूछा गया है. डिग्री का अभी हमने देखा मतलब कोई भी मैक्सिमम तरीके से मतलब कंपैरिजन किया गया है कि कोई दो चीजों के बीच में. तो अब देखते हैं डिग्री का, देखते हैं एक्सटेंट है, गोल, इफेक्ट, सिचुएशन, डायरेक्शन. अब देखिए ये चार ऑप्शन ही ले लीजिए. डायरेक्टली अगर देख सकते हैं डिग्री मतलब हम एक्चुअल ऑप्शन होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन एक्सटेंट. लेकिन कैसा होगा, डायरेक्टली मैंने बोल दिया लेकिन आपको समझने के लिए कैसा बोल सकते हैं कि ये फर्स्ट ऑप्शन, मीन्स हाउ कैन यू टेल दैट फर्स्ट इज द एक्सटेंट इज द राइट ऑप्शन. सी अब देखिए गोल, गोल इज द गोल मीनिंग इज देर आर टू मीनिंग्स ऑफ गोल, दैट इज फुटबॉल गोल और एम और एम्बिशन. सो हियर डिग्री इज नॉट दैट, डिग्री इज नॉट एनी वेयर रिलेटेड टू गोल. इफेक्ट, इफेक्ट इज रिगार्डिंग द इफेक्ट और लाइक समबडी इफेक्टिंग यू और समथिंग इन द सेंस, बट हियर ऑल्सो इफेक्टिंग इज नॉट रिलेटेड टू डिग्री. सो गोल कैनॉट बी टोल्ड एंड डिग्री कैनॉट बी, इफेक्ट कैनॉट बी टोल्ड. सिचुएशन इन द सेंस इज द प्रेजेंट सिनेरियो. So here degree is nowhere related because degree is generally used to compare two things. So here situation is also not that. Direction is also not that. Like either go that side or go this side. Degree cannot determine direction. So here the only word which is left is extent, which is your answer. Extent in the sense to the larger extent, to the lowest extent. Like in the, to the larger extent, that's what we tell. Like the two. To the degree of comparison. In the sense, here extent is where comparison, मतलब जहाँ पे भी comparison होता है, degrees of comparisons होता है, तो वहाँ पे हम extent जैसे आसान word को use किए कर सकते हैं. अब देखते हैं next questions पे. देखिए अब ये direct question एक दिया गया है. तो इन question में क्या पूछ रहा है? Which of the following is or are essential for effective communication? जैसे कि अब यहाँ पे डायरेक्टली पूछा गया कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन करने के लिए इन यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं. इन तीनों ऑप्शन में कौन सा यूजफुल है इफेक्टिव कम्युनिकेशन. इन द पैसेज विच वी हैव रेड क्लियरली देयर व्हाट इज इफेक्टिव कम्युनिकेशन, व्हाट आर द यूजेस ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन इज क्लियरली रिटन. सो हियर नाउ वी हैव टू सी देयर आर थ्री ऑप्शंस. कन्वेइंग द मैसेज क्लियरली, नॉट टू वेस्ट एफर्ट एंड अपॉर्चुनिटी, रिसीविंग द इंफॉर्मेशन विथ एज लिटिल डिस्टॉर्शन एज पॉसिबल. सो बेसिकली यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं जहाँ पे कन्वेइंग द मैसेज क्लियरली. हमने इफेक्टिव कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ा था पैसेज में. तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन का मीनिंग होता है क्लियरली बोलना, कुछ भी किसी को कन्फ्यूज ना किया जाए, रिसीवर हो या सेंडर हो, मतलब बात करने वाला हो या सुनने वाला हो, उन दोनों के बीच कोई कन्फ्यूजन ना हो, लेकिन बहुत क्लियरली पूरा कम्युनिकेशन लिया जाए. ए होता है कन्वेइंग द मैसेज क्लियरली. तो हमारे ये ऑप्शंस के जब लिया जाए तो कन्वेइंग द मैसेज क्लियरली एक वन ऑफ द डेफिनेशन हो सकता है या वन ऑफ द एसेंशियल पार्ट हो सकता है इफेक्टिव कम्युनिकेशन का. नॉट टू वेस्ट एफर्ट एंड अपॉर्चुनिटी, इसके बारे में कुछ भी ना दिया गया है इफेक्टिव कम्युनिकेशन में. इफेक्टिव कम्युनिकेशन में सिर्फ यही बोला गया है कि डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो, अच्छे तरीके से हो, क्लियर हो, कंफ्यूजन ना हो, इसके बारे में इफेक्टिव कम्युनिकेशन बोला गया. थर्ड ऑप्शन मतलब बी ऑप्शन नहीं हो सकता. थर्ड ऑप्शन देख लिए, रिसीविंग द इंफॉर्मेशन विथ एज लिटिल डिस्टॉर्शन एज पॉसिबल. ये पूरा सेंटेंस पूरा पैसेज में था इफेक्टिव कम्युनिकेशन का मीनिंग बोलते समय. रिसीविंग मतलब इंफॉर्मेशन को बहुत कम, डिस्टॉर्शन मतलब कंफ्यूजन या एरर. जब एक इन्फॉर्मेशन को रिसीव करते हो तो उसका बहुत ही कम प्रॉब्लमेटिक या नो एरर के साथ उसे रिसीव किया जाए. जैसे कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन सेंडर और रिसीवर, मतलब जो भी बात कर रहा है या जो भी सुन रहा है, दोनों के बारे में है. तो यहाँ पे
ए एंड सी दोनों करेक्ट है. और यहां पे देखिए ऑप्शंस दिए गए हैं, ओनली ए एंड सी इज करेक्ट, ओनली बी इज करेक्ट, ओनली ए इज करेक्ट, ओनली सी इज करेक्ट, ओनली बी एंड सी इज करेक्ट. जैसे कि हमने यहां पे देखा कि ए एंड सी दोनों इफेक्टिव कम्युनिकेशन के एसेंशियल हैं, तो यहां पे हमारा ऑप्शन होगा फर्स्ट ऑप्शन. फर्स्ट ऑप्शन इज आवर राइट आंसर. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू अबाउट रैपो एज पर द पैसेज. जैसे कि हमने रैपो के बारे में बोला था, इंटरपर्सनल स्किल्स डेवलप करने के टाइम, मतलब बॉन्डिंग या एक रिलेशनशिप के बारे में, एक सिंपथेटिक रिलेशनशिप के बारे में रैपो बोलता है. तो यहाँ पे रैपो का क्या मीनिंग है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू, मतलब रैपो के बारे में क्या सच है वो पूछ रहे हैं. इट्स अ सिंपथेटिक रिलेशनशिप, यस ए इज राइट. इट इज बेस्ड ऑन अंडरस्टैंडिंग ऑफ ईच अदर्स पीपल्स फ्रेम ऑफ रेफरेंस. It helps in creating a strong bond. It is important for teachers to build rapport with students. अगर अब ये देखिए, A का right आपको right हो गया. It is based on understanding of each other's, एक दूसरे का perspective जानना बहुत ही important है rapport को, मतलब rapport का meaning ही यह है कि किसी और के perspective से पूरे दुनिया को देखना. तो यहाँ पे भी यही है. It helps in creating a strong bond. Yes. It is important for teachers to build rapport with students. Yes, teachers को students के साथ rapport build करना बहुत ही important है. ये पूरे options right हैं, क्योंकि according to passage ये सारे options somehow or the other way are related to the passage. So here अब देखते हैं, यहाँ पे options दिए गए हैं, पांच options. Only A and B is right, only B and D is right, only A, B and D is right, only A, B and C is right. Fifth is all are true. यहाँ पे हमने पूरे चार options हमको ठीक लगे, तो इसका मीनिंग ये है कि हमारा ऑप्शन होगा फिफ्थ ऑप्शन. दैट इज फिफ्थ ऑप्शन इज योर राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. मतलब ये सारे ऑप्शंस आपको सही है रैपो के बारे में. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में. यहां पे देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग मस्ट द टीचर्स कीप इन माइंड टू फैसिलिटेट लर्निंग इन स्टूडेंट एज पर द पैसेज. पांच ऑप्शन, मतलब आपको पांच ऑप्शन दिए गए हैं. यहाँ पे वो पूछे गए कि कोई एक ऐसा ऑप्शन है जो टीचर्स को ध्यान में रखना चाहिए जब स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, तो वो ध्यान में रखना चाहिए. अब देखते हैं इसके पूरे पैसेज में, पूरा ऑप्शंस है, पांच ऑप्शंस, यहाँ पे कौन सा राइट ऑप्शन है. टू कंट्रोल द स्टूडेंट्स सच दैट दे डू नॉट शेयर आइडियाज विद अदर्स विद इन द लेक्चर आवर्स. अब देखिए डायरेक्टली सेंटेंसेस पढ़ते ही, टू कंट्रोल द स्टूडेंट्स सच दैट दे डू नॉट शेयर आइडियाज विद अदर्स विद इन द लेक्चर आवर्स. अब देखिए आइडिया शेयरिंग, टीचिंग प्रोफेशन का एक ही एक मतलब होता है शेयर करना, अपने इमोशंस या अपना आइडिया को शेयर करना, अपना क्रिएटिविटी स्किल्स को बढ़ाना ही टीचिंग प्रोफेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट गोल होता है. तो ऑब्वियसली फर्स्ट ऑप्शन आपको गलत है. ऑब्वियसली टीचर्स ये नहीं करना चाहिए. टू मेंटेन रैपो विद स्टूडेंट्स एंड कॉम्प्रोमाइज ऑन द कोर्स कंटेंट. अब देखिए ये यहां तक तो सही है, रैपो विद स्टूडेंट मतलब मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन कॉम्प्रोमाइज ऑन द कोर्स कंटेंट, कभी भी कोई भी टीचर उनका कोर्स या सिलेबस कंटेंट में कॉम्प्रोमाइज नहीं करते. मतलब कोर्स कंटेंट को भी सही देना है और स्टूडेंट्स का रैप के साथ रैपो भी हमें मेंटेन करके रखना है, तो ये भी आपको सही नहीं है. अब देखिए ये ऑप्शन है यहाँ पे, मतलब रैपो मेंटेन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन कोर्स स्ट्रक्चर में कॉम्प्रोमाइज करना बहुत ही गलत है, जो कि नेगेटिव व्यू है. तो यहाँ पे हम सेकंड ऑप्शन को भी ठीक नहीं बोल सकते. अब देखते हैं थर्ड ऑप्शन. लेट अस गो टू द थर्ड ऑप्शन, विच इज टू रियलाइज दैट ऑल स्टूडेंट्स हैव डिफरेंट लेवल्स ऑफ स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस. हियर एट द लास्ट सेंटेंस ऑफ आवर पैसेज, कंक्लूडिंग सेंटेंस देयर इटसेल्फ, इट वाज क्लियरली मेंशन्ड दैट एवरी टीचर शुड रियलाइज व्हाट इज द स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस ऑफ द स्टूडेंट्स. सो हियर नाउ, सो टू रियलाइज दैट ऑल स्टूडेंट्स हैव डिफरेंट लेवल्स ऑफ स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस. In our concluding sentence of our paragraph itself, it's clearly told that every teacher must realize the strength, that every teacher must realize that different students have different strength and weakness, and we cannot treat them all equally, basically. So here, this is a very effective one. So this is the right option. Now, even though we found our answer, let us go through the rest two options also. Only to keep the lecture rich in course content. No, obviously, ye bhi wrong hai. To ensure that students adhere to her views only. You cannot dominate the students. You cannot force our own opinions on the students. So obviously fifth option bhi aapka galat hai. So the right answer for this question is third option. That is to realize that all students have different levels of strengths and weaknesses. That is your right option. Now let us go to the next question. What are the which of the following are the three elements of communication as per the passage? हम जब ने पैसेज पढ़ा था, सो वी हैव हाईलाइटेड सम पॉइंट्स, राइट, वी हैव हाईलाइटेड सम पॉइंट्स विच आर बेसिकली
either they are the definitions or either they are telling about the types or the parts of a specific topic. So here in such sentence only, we have also pointed out source, science and students, or the source, science, receiver or the sender. So basically here also they have asked you which of the following are the three elements of communication as per the passage. So now let us see this. Source, science and students, this is the right option basically. Source, sender and speaker, no. Science, words and students, no. Instructor, listener and reader, nahi. Transmitter, students and receiver, no. Basically this is a very direct question. In your question itself, in your passage itself, clearly it has been told that source, science and students is the right answer. So here source, science and students, that is first option is your right answer. Now let us move on to the next question. Which of the following is the finding of the study on communication styles? Basically this question is asking you that which of the following statistical views, humne statistical views ko bhi highlight kiya tha. I have clearly asked you to that point out your statistical views also. So in this statistical views, if you go through that, which of the following is the finding of the study on communication styles? Now let us read the options. The body language and gestures account for 38% of communication and outweighs the voice intonation. Only 9% communication is about content, whereas the rest is about our tone and body language. The tone of our voice accounts for 55% of what we communicate and outweighs the body language. More than 90% of our communication is not about content but about our tone and body language. Teaching is 50% knowledge and 50% interpersonal for communication skills. Now let us move back to the passage and see where this point is, and now try to find it out from there itself. See, example here, a complete statistical view was given here, which we have rightfully pointed out, that is 7%. Now let us read this. To a surprising degree, how one communicates determines one's effectiveness as a teacher. A study on communication styles suggests that 7% of communication takes place through words, 38% through voice intonation and 55% through body language. Matlab 7 plus 38 plus 55, that is around, matlab more than 90%, that is what is given here. Now let us go and see where is the question given. But the most of the styles, like the most of the communication is about the voice tone only. Yahan pe dekhiye fourth option. If you see the fourth option here, communication styles. Communication styles is about body language, tone, or the, see as it have been given here, body language, tone, interpersonal skills, everything is related for communication styles. So there more than 90% is of communication style is based on tone and body language. So your right option here is fourth option, that is fourth, that is more than 90% of our communication is not about content but about a tone and body language. So that is how you find out, how to solve a reading comprehension properly. So if you have liked our video, then please do subscribe and like our channel Wisdom Jobs. And if you have any doubts regarding the same video, the same topic or any new topics, then please do drop a comment in our comment box. We will rightly soon respond to you. Please do share our videos too. Thank you.